जय मकाल का, हर हर महादेव, घर घर महादेव, जय माँ मंगला गौरी। की बर्फी नहीं मिलती है तो आप थोड़ा सा बूरा लीजिए, और आजकल मार्केट में नारियल का चूरा अवेलेबल है, उसे मिक्स कीजिए। इसके बाद आपने इसमें घी, इसमें जो है वो घी डालना है। इसको घी को अच्छे से थोड़ा गर्म कर लीजिएगा, और फिर इसके बाद आप घी गर्म करते समय उसमें इलायची और तेज पत्ता भी फ्लेवर के लिए डाल सकते हैं। उसके बाद जब हल्के गुनगुना हो घी, तभी आप इसको लड्डू या बर्फी की शेप दे करके भगवान सावन के सोमवार या किसी भी मीठे व्रत वाले सोमवार में दूध में आटा गूंद लीजिए। हर हर महादेव, घर घर महादेव। आटा गूंदने के बाद उसे थोड़ा 2-3 मिनट सेट होने के लिए हम रखेंगे। आटा गूंदा था, अब उसे मैं थोड़ा सा बेल रही हूँ। गाइस, मेरी रोटी बहुत गोल नहीं बनेगी, देसी घी इस पे लगाया मैंने। गुड़ की जगह मैंने शक्कर ली है, क्योंकि माइक्रोवेव में गुड़ को पिघलाना मैं व्रत वाले दिन प्रेफर नहीं करती हूँ। सब तरह का खाना उसमें जो है बना होता है। इसको हम गोल गोल बना करके नॉर्मल पराठे की तरह हम इसे अब बेल लेंगे। और आप इसमें चाहें तो ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं, क्योंकि मेरी बेटी नहीं खाती है तो मैंने नहीं डाला। अब इसे आप तवे पे डालिए, और जब वो एक तरफ से पक जाएगा तो मैंने इसे पलट दिया। देसी घी ऊपर से लगाया है। आप इसे बहुत कम ब्रशिंग भी कर सकते हैं, देसी घी की तो कम ब्रशिंग करेंगे तो बहुत धीमी आंच पे पकाइएगा। और देखिए बहुत ही सुंदर ये हमारा गुड़ वाला भोग पराठा जो है बन गया है। भगवान कितने प्रसन्न होंगे माँ मंगला गौरी जब इसे खाएंगी। और ये बरसातों में थोड़े फूल अच्छे नहीं आए हैं, माँ के लिए फूल भी आ गए हैं। अब मंगला गौरी में हमने माँ को, पार्वती माँ को, माँ शेरावाली को माला चढ़ाई, शिव परिवार को चढ़ाई है माला। उसके बाद मैं एक बात कहूँगी कि आप माँ को जो भी श्रृंगार का सामान चढ़ाएं, भले कम चढ़ा दें, नहीं 16 चढ़ा सकते हैं तो, लेकिन जो बाज़ार में छोटे छोटे पैकेट्स मिलते हैं उन्हें ना लें, क्योंकि जब आप उन्हें खोल कर देखेंगे वो किसी के लगाने लायक नहीं निकलते, उसमें कुछ होता ही नहीं है। अब आप माँ को और गणेश जी को श्रृंगार चढ़ाएं, सॉरी सिंदूर लगाएं, फूल चढ़ाएं। देखिए ये रसमलाई है, ये जो हमने मीठे पूड़े गुड़ वाले बनाए हैं, ये जो लड्डू बनाए थे, और ये नारियल के लड्डू, वो नारियल की बर्फी जो मैं बाहर से लेकर आई थी। आओ भोग लगाओ मेरी मैया, आओ भोग लगाओ मेरी मैया, जय माता दी।